औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। करोड़ों दरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूं हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम, अपने चैनल कमाल हिकमत की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूं, एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। हमारा जो आज का मौजू है, हमारा जो आज का टॉपिक है, ये बलगमी खांसी के ऊपर है। इंतहाई तकलीफ दे मर्ज़ है और उसी हिसाब से एक बेहतरीन किस्म का जो नुस्खा है वो आप दोस्तों की खिदमत में पेश किया जा रहा है अपने प्लेटफार्म के ऊपर। इस नुस्खे की तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें ताकि बातों का ये सिलसिला चलता रहे। आपके थोड़े से तावन से ये कारवां बढ़ता रहेगा, चलता रहेगा। बस यही गुजारिश है आपसे, यही आपकी मोहब्बत है कि आप अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इनवाइट करें। हमारा जो आज का नुस्खा है, इसके अंदर जो अज्जा हैं उनकी तरफ चलते हैं। ये नुस्खा जो है अतिब्बा कराम के लिए है और उनकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। और जो आम हमारे दोस्त हैं, आम हमारे नाजरीन हैं, वो इस नुस्खे को अपने करीबी मुआलिज से बनवा सकते हैं अगर उनको इस तकलीफ़ का सामना है तो। इस नुस्खे के अंदर पहले नंबर पे है हड़ताल वर्किया, और हड़ताल वर्किया का जो वज़न है इस नुस्खे में वो 10 ग्राम है। और दूसरे नंबर पे है इसमें फिलफिल स्याह यानी कि काली मिर्च, और 250 ग्राम वज़न है इसका काली मिर्च का। हड़ताल वर्किया को आपने पहले आवन दस्ते में कूटना है ताकि इसके जो परत होते हैं, डली के परत जो होते हैं हड़ताल के, वो अलग अलग हो जाएं और पिसाई के काबिल हो जाए। उसके बाद आपने इसको 1.5 घंटा, कम से कम 1.5 घंटा आपने इसकी रगड़ाई करनी है और इस तरीके से रगड़ाई करनी है कि इसकी चमक बिल्कुल ख़त्म हो जाए। जब चमक ख़त्म हो जाएगी तो आपका जो ये हड़ताल है ये तैयार हो चुकी होगी। लेकिन रगड़ाई शर्त है, आपने कम से कम 1.5 घंटा। आजकल हर दूसरे अतिब्बा कराम के पास, हर दूसरे मुआलिज के पास इलेक्ट्रिक खरल है और कोई दुश्वारी का सामना भी नहीं करना पड़ता। 1.5 घंटे इसकी रगड़ाई करनी है और 1.5 घंटे के बाद आपने फिलफिल स्याह काली मिर्च जो है उसका पाउडर कर लेना है और वो पाउडर शामिल करना है हड़ताल में। लेकिन यहाँ एक बात की वजाहत कर दूँ आप दोस्तों को कि आजकल जो काली मिर्च है वो भी 2 नंबर आ रही है, इसलिए आपने अच्छे तरीके से पहचान करके जो असल काली मिर्च है, जो तेज़ खुशबू वाली है, वो लेनी है। वरना आजकल जो बुरादा शामिल करके काली मिर्च बनाई जा रही है मसनूई तरीके से, वो शामिल करेंगे तो उसका क्या फ़ायदा होगा। लिहाजा जो अतिब्बा कराम हैं, जो इस चीज़ को समझते हैं, वो काली मिर्च पहचान करके लें और इसको आपने बिल्कुल बारीक पाउडर बना लेना है। और हड़ताल के अंदर शामिल करके आपने थोड़ी थोड़ी काली मिर्च शामिल करनी है हड़ताल के अंदर और इसकी रगड़ाई करनी है, फिर कम से कम 1 से 1.5 घंटा। ये 3 घंटे का प्रोसीजर है। अगर आपको आप इस तरीके से इसको कर लेते हैं तो याद रखें आपके पास एक अक्सीरी दवा तैयार हो चुकी है। आपने इसमें से निसफ ग्राम सुबह शाम दूध पत्ती के साथ मरीज को इस्तेमाल करवानी है और खाने के बाद देनी है। तो चंद दिन के मुतवातर इस्तेमाल से, सिर्फ चंद दिन के मुतवातर इस्तेमाल से इंशाअल्लाह ताला बलगमी खांसी बिल्कुल ठीक हो जाएगी। और ये एक अक्सीरी नुस्खा है बलगमी खांसी के लिए। अगर आप इसको तैयार कर लेते हैं तो ये न सिर्फ बलगमी खांसी के लिए बल्कि बहुत सी जगहों पे ये काम करता है। खून की ब्लॉकेज के ऊपर भी ये नुस्खा आपको बेहतरीन रिजल्ट देगा। आप इस नुस्खे को बनाएं, इस्तेमाल करें और अपने फीडबैक से हमें लाजमी आगाह करें। आपके फीडबैक हमारी रहनुमाई करते हैं, हमें मज़ीद आगे बढ़ने का हौसला देते हैं। हमारी कोशिश होती है कि आपके लिए अच्छे से अच्छा और मुजर्रब से मुजर्रब नुस्खा जो है वो आपके लिए लाएं।
हाज़िर होंगे इंशाअल्लाह ताला इसी तरह के मुफीद व मुजरब वीडियो के साथ। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।